એ છે કે શું શીખોને પાઘડી પહેરવાની મંજૂરી આપવામાં આવશે કડા અથવા ગુરુદ્વારા પર જાઓ તો તે જ છે અને તે ફક્ત શીખો માટે નથી પરંતુ તમામ ધર્મો માટે છે શીખો પર ગાંધીજીની ટિપ્પણીની શાસક ભારતીય જનતા પાર્ટી તરફથી તીવ્ર ટીકા થઈ હતી Fight is not about politics. That is superficial. What is your name? With the turban? What is your name? Balinder Singh. Balinder Singh. The fight is about whether he as a Sikh is going to be allowed to wear this turban in India. He, a Sikh, wear a in India. Or he as a Sikh is going to be allowed to wear a Kada in India. Or he as a Sikh is going to be able to go to Gurdwara. That's what the fight is about. नॉट जो सो हेम फॉर ऑल रिलीजन आइट इज ऑल्सो अबाउट आई कैन सी एर इन द क्राउड पीपल फ्रॉफ तमिलनाडु पंजाब हरियाणा आई एज रूप तेलंगाना कर्नाटका मध्य प्रदेश सो नाउ सी वेन आई से वेन आई सेरला I member of Parliament for Kerala. Kerala, So when say first, first you know, रलाइट महाराष्ट्र देखिए राहुल गांधी की मैं इस बहुत ही नफरत भरी एक स्टेटमेंट की कड़े शब्दों में निंदा करता हूं राहुल गांधी का इस तरह का बयान देना सिखों के प्रति नफरत फैलाना ये कोई नई बात नहीं है गांधी परिवार के मन में ही हमारे प्रति कितनी नफरत है लेकिन ना तो हमारे को दस्तार को ना हमारे ककारों को ना हमारे गुरुद्वारों को कोई हटा पाया ना हटाने की कल्पना कर सकते ऐसा सपना अब ने भी देखा था औरंगजेब ने भी देखा था जखरिया खान ने भी देखा था कांग्रेस ने भी देखा और गोरो ने भी देखा लेकिन कोई भी इसको साकार ना कर पाया हम ऐसे सपने देखने वालों को भी नहीं छोड़ते लेकिन राहुल गांधी इस तरह की बातें करें सत्ता हासिल करने के लिए कम्युनिटी को बदनाम करें एक कम्युनिटी को डिमीन करें एक कम्युनिटी के खिलाफ नफरत फैलाएं नफरत के बीज बोएं और वो भी उस कम्युनिटी जिसके लिए उन्होंने उनके और उनके परिवार और उनकी पार्टी ने खुद उन्नीस सौ चौरासी में एक अतलेआम की कोशिश की हो इस तरह से दस्तार हटाने की ककार हटाने की कोशिश की हो और फिर उन लोगों को सम्मानित भी किया हो जो जगदीश टाइटर एचके एल भगत सचिन कुमार जैसे लोग हैं तो ये जो राहुल गांधी कर रहे हैं मैं इसकी कड़े शब्दों में निंदा करता हूं देश को बांटने का दफरत फैलाने का काम कर रहे हैं सत्ता हासिल करने के लिए और अमेरिका की धरती पे जाके ऐसे अल्फाज इसलिए वो बोलते हैं क्योंकि चीन हो पाकिस्तान हो अमेरिका हो उनसे सपोर्ट चाहते हैं पाकिस्तान के लोग उनको आम देने जाते हैं पाकिस्तान की सरकार चीन उनको पैसे देने के लिए आता है अमेरिका के राजदूत उनको आकर मिलते हैं तो ये बड़ा स्पष्ट है कि राहुल गांधी सत्ता हासिल करने के लिए देश को किसी हद तक डिमीन कर सकते हैं इंस्टीट्यूशंस को कॉन्स्टिट्यूशन को हमारे कई हद तक भी डिमीन कर सकते हैं रिलीजन को हमारी कास्ट को किसी हद तक भी डिमीन कर सकते हैं